हेलो दोस्तों, मैं हूं आपका अपना दोस्त ब्रिजेश। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल हेल्थ हैक्स। दोस्तों, मैं आज आपको अपने थोड़े चैनल के बारे में बताऊंगा। एक्चुअली मैंने ये चैनल ओपन करने का मोटिव ये था कि अगर मेरे पास कोई नॉलेज है तो वाई कांट आई शेयर विद यू पीपल। मेरे नॉलेज से अगर लोगों में अवेयरनेस आती है तो मेरा ऑब्जेक्टिव पूरा हो जाएगा दोस्तों, आज फिर बात करते हैं आज के नए टॉपिक के बारे में, जो है कि खांसी जुकाम और जिसको हम कहते हैं वायरल फीवर। दोस्तों, मैं थोड़ा सा पहले आपको बैकग्राउंड में बताना चाहूँगा कि हमें वायरल फीवर क्यों होता है। वायरल फीवर दोस्तों, वायरल फीवर होने का रीज़न ये है कि जब वेदर में थोड़ा चेंज होता है तो लोगों में अक्सर पाया जाता है कि लोग खांसी जुकाम से पीड़ित हो जाते हैं। उसका सबसे बड़ा रीज़न ये होता है कि अगर आपकी बॉडी में इम्यूनिटी नहीं है, अगर खांसी जुकाम हो जाए तो उसको कम से कम 1 हफ्ता लग जाता है उसको ठीक करने में। और अगर आप किसी डॉक्टर के पास डॉक्टर की कंसल्टेशन ले रहे हैं तो 500 से लेके 1000 रुपये तक आपके खर्च हो जाते हैं सिर्फ मेडिसिन और उसके डॉक्टर की फ़ीस में। तो दोस्तों, इसका रीज़न ये है कि अगर आपकी बॉडी में इम्यूनिटी की कमी है तो आपको वेरी फ्रीक्वेंट यू फॉल सिक विद दिस वायरल फीवर, कफ एंड कोल्ड। दोस्तों, इसको ठीक करने के हमारे पास बहुत सारे तरीके हो सकते हैं। हमें सबसे पहले क्या करना है, हमें अपना बॉडी की इम्यूनिटी को बढ़िया करना है। और सबसे पहले क्वेश्चन ये आता है कि हम अपनी बॉडी की इम्यूनिटी कैसे बढ़िया कर सकते हैं। दोस्तों, बॉडी की इम्यूनिटी ठीक करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा। अगर विंटर सीज़न चल रहा है तो आप च्यवनप्राश खाना शुरू कर दीजिए, सुबह शाम खाना शुरू कर दिए 1-1 चम्मच। और अगर समर सीज़न चल रहा है तो आप आंवला रस सुबह खाली पेट पानी में डाल के 1 कटोरी आप पीना शुरू कर दें, जिससे आपकी बॉडी की इम्यूनिटी बहुत बढ़िया हो जाएगी। और दोस्तों, और आप हल्दी वाला दूध भी पीना शुरू कर सकते हैं, जिससे इम्यूनिटी भी बहुत बढ़िया बढ़ती है। दोस्तों, मैं एक और चीज़ आपसे डिस्कस करना चाहता हूँ कि अगर आपकी बॉडी में इम्यूनिटी की कमी है तो आप पतंजलि की आरोग्यवटी लेना शुरू कर सकते हैं। मैं पतंजलि की आरोग्यवटी पे एक सेपरेट वीडियो बनाऊंगा, क्योंकि ये बहुत ही चमत्कारिक मेडिसिन है और ये एक्चुअली गिलोय, तुलसी और नीम के कॉम्बिनेशन से बनी है, जिसकी एक बहुत ही चमत्कारिक मेडिसिन है। मैं इसके लिए एक सेपरेट वीडियो बनाऊँगा। पर अगर आप दिव्य की आरोग्यवटी सुबह शाम 1-1 गोली ले रहे हैं तो आपकी इम्यूनिटी बहुत ही बढ़िया हो जाएगी। मैं अपने पर्सनल एक्सपीरियंस से बता रहा हूँ दोस्तों। और दोस्तों, हाँ, एक चीज़ और मैं आपसे डिस्कस करना चाहता हूँ। अगर कोई मेरा भाई बंधु, कोई दोस्त अगर ऑलरेडी फीवर से पीड़ित हो चुका है तो आप क्या कर सकते हैं। आपको क्या करना पड़ेगा कि बीटाडीन गागल एक मेडिसिन आती है, मैं उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा और आरोग्यवटी का भी लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। बीटाडीन गागल आती है, आप उससे गर्म पानी में 1-1 टेबल स्पून डाल के उससे सुबह शाम गागल करना शुरू कर दें। और आप क्या कर सकते हैं, अदरक और शहद कॉम्बिनेशन बहुत ही चमत्कारिक है इन केस ऑफ वायरल फीवर, कफ, कोल्ड। तो आप अदरक का रस निकाल के 1 चम्मच उसमें शहद मिला के आप सुबह, दोपहर, शाम लेना शुरू कर देंगे तो अगर कैसा भी आपको फीवर हो, आपका कैसा भी वायरल हो, तो वो जल्दी ठीक हो जाएगा। ये दोस्तों, ये घर के इलाज करके ही हम स्वस्थ रह सकते हैं। मैं ये समझता हूँ कि डॉक्टर के पास जाने से पहले डॉक्टर के पास तभी जाएँ जब इन केस ऑफ वेरी इमरजेंसी। बट ये घरेलू उपाय करके आप ज़िंदगी भर स्वस्थ रह सकते हैं। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब माई चैनल एंड प्लीज़ प्रेस बेल आइकन सो दैट यू कांट मिस द वीडियो व्हेन एवर आई अपलोड। दोस्तों, अगर आपको वीडियो अच्छी नहीं लगी है तो आप प्लीज़ कमेंट सेक्शन में मेरे को बता सकते हैं कि मैं अपनी वीडियो को और अच्छा कैसे कर सकता हूँ, क्योंकि आप ही का मेरे को प्यार चाहिए। और मेरा चैनल मेरा पर्सनल ऑब्जेक्टिव नहीं है। आई जस्ट वॉन्ट टू स्प्रेड द अवेयरनेस और लोग स्वस्थ रह सकें। थैंक दोस्तों।